हेलो स्टूडेंट्स, आज आप लोगों के लिए लेके आए हैं साउंड ऑफ वोवल ए। तो साउंड ऑफ वोवल ए हम लोग पढ़ेंगे और साथ में आप बच्चों को भी पढ़ना है और रीड अलाउड। तो प्लीज़ जब मैं पढ़ूंगी उसके बाद थोड़ा सा टाइम आपको दूंगी, तो आप भी थोड़ा ज़ोर से शब्दों को मिलाकर पढ़ने की कोशिश कीजिएगा। ओके। BALL बॉल, BALL बॉल, बॉल मीन्स गेंद। CAT कैट, CAT कैट, कैट मीन्स बिल्ली। ANT आंट, ANT आंट, आंट मीन्स चींटी। HAT हैट, HAT हैट, हैट मीन्स टोप। रीड एंड लर्न। तो अब ये कुछ वर्ड्स यहाँ पे आपको दिए गए हैं, इनको आपको रीड करना है और साथ में लर्न भी करना है। तो हम स्टार्ट करते हैं। पहले हम फर्स्ट लाइन लेते हैं। BAT बैट, BAT बैट, बैट मीन्स बल्ला। CAT कैट, कैट मीन्स बिल्ली। HAT हैट, हैट मीन्स टोप। RAT रैट, रैट मीन्स चूहा। BAR बार, जहाँ पर लोग अपनी दारू पीने के लिए जाते हैं। CAR कार, गाड़ी, फोर व्हीलर होती है। FAR फार, दूर। PAR पार, गोल्फ जहाँ मैदान में खेलते हैं उसमें छोटा सा होल होता है, उसी होल को पार कहा जाता है। फिर है BALL बॉल, गेंद। CALL कॉल, बुलाना। FALL फॉल, गिरना। TALL टॉल, लंबा। BACK बैक, पीछे। CAKE केक, केक एक स्वादिष्ट मिष्ठान होता है। बच्चे अपने बर्थडे पे ज़रूर ये केक का डिश मंगाना पसंद करते हैं। LAKE लेक, झील। TAKE टेक, लेना। अब यहाँ पर आप लोगों के लिए छोटी सी पोएम दी गई है, आइए लेट्स रीड। द टॉल मैन, The tall man sits under a fan, sits under a fan. He thinks he can, he thinks he can play with a pen, play with a pen. तो यहाँ पर ये आपका जो चैप्टर है वोवल्स ऑफ ए, ये आपका फिनिश हो रहा है और नई साउंड के साथ नए एक वीडियो लेके आप लोगों के साथ फिर मिलेंगे। ओके बाय।